अस्सलामुअलैकुम। मैं आप लोगों की तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि YouTube के नोटिफिकेशन के मुताबिक मेरे 1000 सब्सक्राइबर हो गए हैं और ये आपकी सपोर्ट के बगैर नामुमकिन था। थैंक यू सो मच। खुशी के इस मौके पे मैं अपने बच्चों को ट्रीट दे रही हूँ, वो भी पिज़्ज़ा ट्रीट। और आज हम बनाने जा रहे हैं बारबेक्यू पिज़्ज़ा विद चीज़ी क्रस्ट। इसको बनाने के लिए मैंने 3 कप मैदा लिया है, 2 टेबलस्पून ड्राई मिल्क, 2 टेबलस्पून पिसी हुई चीनी, 1 टीस्पून नमक, 1 अंडा, 1 पैकेट इंस्टेंट यीस्ट, 2 टेबलस्पून ऑयल और 1 कप ल्यूक वार्म वाटर। आइए सबसे पहले डो बनाते हैं। मैदे के अंदर सबसे पहले मैं पाउडर शुगर डाल रही हूँ, पिसी हुई चीनी, नमक, यीस्ट, अंडा और कुकिंग ऑयल डालकर ल्यूक वार्म वाटर के साथ इसको आहिस्ता आहिस्ता गूंदकर इसकी डो बना लें। मेरे बच्चों को बारबेक्यू तिक्का पिज़्ज़ा विद चीज़ी क्रस्ट बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं ये बना रही हूँ। इसमें चीज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम ज़्यादा कर सकते हैं और चीज़ें मसलन ऑलिव्स और टमाटर ये भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे बच्चों को जो चीज़ें पसंद थी मैं इसमें वही ऐड कर रही हूँ। इस तरह से डो को अच्छी तरह से गूंद लें। अब इसके ऊपर ऑयल लगाकर इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए ढाँप के किसी गर्म जगह पे रख दें। टॉपिंग बनाने के लिए मैंने एक चिकन ब्रेस्ट ली है और इसको क्यूब्स में काट लिया है। अब इसको हम मैरिनेट करेंगे। हाफ टी स्पून बारीक चॉप की हुई लहसुन इसमें डालेंगे और तकरीबन 3 टेबलस्पून इसमें तिक्का मसाला डालेंगे। 1 टेबलस्पून इसमें आप सोया सॉस भी डाल दें और इसको तकरीबन 25 मिनट के लिए मैरिनेट करके छोड़ दें। चिकन को मैरिनेट किए हुए तकरीबन 25 मिनट हो गए हैं। अब हम पैन में 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसके अंदर मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे और इसको ढाँप के तकरीबन 10 मिनट पकाएंगे ताकि ये गल जाए। पिज़्ज़ा ट्रे में ब्रश की मदद से ऑयल लगा दें और थोड़ा सा मैदा इसके ऊपर डस्ट कर लें। चिकन का पानी खुश्क कर लें। अब एक छोटी प्लेट सेंटर में रख के इसके ऊपर जलता हुआ कोयला रखें और उसके ऊपर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल दें और इसको ढाँप दें। इस तरह से इसमें बारबेक्यू टेस्ट आ जाएगा। टॉपिंग बनाने के लिए मैंने एक छोटी प्याज को इस तरह से चॉप किया है, पिज़्ज़ा सॉस ली है, रेड चिली फ्लेक्स लिए हैं, आधी कैप्सिकम को इस तरह से काटा है, 6 स्लाइसेस मैंने मोज़रेला चीज़ के लिए हैं और थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ ग्रेट की भी ली है, साथ इसके ऑरिगेनो भी लिए हैं।
देखें डो कितने अच्छे तरीके से राइज हुई है। अब हम इसका पेड़ा बना के इसके 2 हिस्से कर लेंगे और एक हिस्से से पिज़्ज़ा बनाएंगे। डो को प्याले से निकाल लें और थोड़ा सा मैदा डस्ट करके इसको रोल कर लें और इसके 2 पेड़े बना लें। एक पेड़े से हम पिज़्ज़ा बनाएंगे और एक पेड़े से हम मिनी पिज़्ज़ा बनाएंगे और मिनी पिज़्ज़ा हम पतीले के अंदर बनाएंगे। अब इस तरह से डो की रोटी बना लें। अब रोटी को पिज़्ज़ा ट्रे के अंदर रखें और इसको अच्छी तरह फैला दें। इसके किनारों पे चीज़ रख के इसके किनारों को फोल्ड कर लें। चीज़ आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए इस तरह से सारे किनारों में चीज़ भर के इनको ऐसे एडजस्ट कर लें। अब इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएं। अब इसके ऊपर कैप्सिकम लगाएं, प्याज लगा दें, चीज़ डाल दें, सारा रेड चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर दें और जो तिक्का बोटी बनाई थी वो इसके ऊपर आप स्प्रेड कर दें। इसको 15 मिनट के लिए रखें जब तक ओवन को प्री हीट कर लें। आप अपनी मर्जी से इसके ऊपर टमाटर और ऑलिव्स भी लगा सकते हैं। की डो से मैंने इस तरह से मिनी पिज़्ज़ा बना लिए हैं। पतीले को नमक डाल के और इसके अंदर स्टैंड रख के थोड़ी देर के लिए प्री हीट कर लें। पिज़्ज़ा को मैंने ओवन में रख दिया है और मिनी पिज़्ज़ा को मैं पतीले के अंदर बेक करने के लिए रख रही हूँ। पिज़्ज़ा को पतीले में तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं। देखिए कितने ज़बरदस्त तैयार हो गए हैं। ओवन के अंदर पिज़्ज़ा को मैंने 25 मिनट के लिए बेक किया है। ये मैं आपको काट के दिखा रही हूँ कितना ज़बरदस्त बेक हुआ है। ये बहुत गर्म है। इसके क्रस्ट में देखें चीज़ भरी हुई है जो बहुत ही यमी लगती है। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी अच्छी लगेगी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। आई रियली नीड योर सपोर्ट। थैंक यू वेरी मच।